नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है आपके आंसर की आ चुकी है और आपने जो अपने नंबर है वो भी चेक कर लिए होंगे और दोस्तों जो ऑब्जेक्शन का लिंक है वो भी एक्टिवेट हो गया। अगर कोई क्वेश्चन गलत है दोस्तों आप वहां जाके ऑब्जेक्शन कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों कई दोस्तों के कमेंट थे कि सर हमारे 30 नंबर है, 40 नंबर है, 35 नंबर है, क्या हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि अभी आपकी जो फाइनल आंसर की है वो अभी तक नहीं आई है, क्योंकि जो ऑब्जेक्शन का लिंक अभी एक्टिवेट है। 19 तारीख तक आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो। जैसे आपकी ऑब्जेक्शन की डेट है वो पूरी हो जाएगी, वैसे आपकी जो आंसर की है रिवाइड आंसर की वो आपकी आने वाली है। और एक दोस्तों आपका जो अभी तक नंबर है ये रो मार्क्स नंबर है, मतलब अभी तक फाइनल नंबर आपके नहीं आए। जब आपका रिजल्ट आएगा उस टाइम आपके जो नॉर्मलाइज नंबर है वो आपके आने वाले, उन्हीं के आधार पर आपकी जो कट ऑफ है वो बनने वाली है। उन्हीं के नंबरों के आधार पर आपको जो फिजिकल के लिए बुलाए जाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अभी अगर आपके किसी भी प्रकार का आप टेंशन ले रहे हो कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, मुझे फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा या नहीं बुलाया जाएगा, तो दोस्तों आप नो टेंशन रहिए। जैसे ही अभी जो रिवाइड आंसर की 19 तारीख बाद में आपकी रिवाइड आंसर की आने के बाद में आपकी जो फाइनल कट ऑफ है वो आएगी, उससे पहले आपके नॉर्मलाइज नंबर आपको बताए जाएंगे। और उसमें कम से कम दोस्तों बता दूं, नॉर्मलाइजेशन के बाद में आपके कई कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर 10 से 15 नंबर तक बढ़ने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों कई पेपर ऐसे थे जिनका लेवल बहुत ही ज़्यादा हार्ड था। तो दोस्तों आप टेंशन 1% भी ना लें। और साथ में जो आपको आपके अगर 30 या 35 नंबर तक भी आ रहे हैं दोस्तों, आपके कट मार्क्स जो कट ऑफ मार्क्स नंबर है जो रेलवे ने पहले बता रखे हैं भाई कि 40 नंबर जनरल के लिए आने चाहिए, 33% नंबर ओबीसी के लिए आने चाहिए, तो ये सारे नंबर है दोस्तों ये नॉर्मलाइज्ड के बाद में चाहिए। मतलब अभी आपके इतने नंबर कट ऑफ मार्क्स भी नहीं बन रहे हैं, तो जैसे ही आपका नॉर्मलाइजेशन होगा उसमें आपके जो कट ऑफ मार्क्स है वो बन जाएंगे और आपको पीटी के लिए बुला लिया जाएगा। दोस्तों जैसा जैसा कि आप सबको पता है कई क्वेश्चन ऐसे जो रेलवे ने इग्नोर्ड किए हुए, तो आपको उनके नंबर कैसे मिलने वाले, ये सारी प्रक्रिया दोस्तों इस वीडियो में आज हम देखने वाले। तो आप वीडियो के अंत तक दोस्तों जरूर बने रहे ताकि आपको ये सारी प्रक्रिया समझ में आ जाए। और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे, क्योंकि दोस्तों हम आरआरबी ग्रुप डी से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट कराते रहते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको 6 ऐसी इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं जो रेलवे ग्रुप डी भर्ती के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। दोस्तों आपको इन बातों का ध्यान रहना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहले दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि नॉर्मलाइजेशन होता क्या है और रेलवे ग्रुप डी में कैसे नॉर्मलाइजेशन होता है। जिन प्रश्नों को इग्नोर किया गया उनका क्या होगा, मतलब जो क्वेश्चन रेलवे के द्वारा इग्नोर किए गए उनका क्या होगा, क्या आपको उनका नंबर मिलेगा या नहीं मिलेगा। और साथ में दोस्तों बता दूं क्या नंबर कम हो सकते हैं आपके नॉर्मलाइजेशन में, क्या नंबर कम हो सकते हैं या नंबर बढ़ सकते हैं, तो कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं। साथ में दोस्तों बता दूं रिवाइड आंसर की में नंबर बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे और रिवाइड आंसर की कब तक आपकी आने वाली। इन सारी बातों पर दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी विश्लेषण से चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों आप वीडियो के अंत तक दोस्तों जरूर बने रहिए और साथ में वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे, और ये जो इंपॉर्टेंट बातें दोस्तों ये अपने दोस्तों के पास में भी जरूर शेयर कर दे। तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन होता है क्या। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं नॉर्मलाइजेशन में क्या होता है। दोस्तों जब आपका एग्जाम हुआ था दोस्तों, तो उसमें कई पेपर ऐसे थे दोस्तों जो उनका लेवल बहुत ही ज़्यादा हार्ड था, और कई पेपर ऐसे थे जो इजी लेवल के पेपर थे और कई मॉडरेट थे। तो मैं बता दूं दोस्तों, तो इसके लिए क्या कर रहा है रेलवे, क्या कर रहा है सारे क्वेश्चनों को एक तरफ देखता है कि कौन सा क्वेश्चन ईजी है, कौन सा पेपर हार्ड है, कौन सा पेपर ईजी है, और उन्हीं के आधार पर सारे पेपर को नॉर्मलाइज कर देता है, मतलब सारे पेपर को समान कर देता है। मतलब जिनके पेपर जो टफ था उनके नंबर बढ़ा देता है, और जिनके इजी था पेपर उनके नंबर जो उतने आते हैं वो मतलब जितने आते हैं उतने ही रख देता है। तो उन्हीं के आधार पर आपका नॉर्मलाइजेशन होता है। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन हमेशा 100 नंबर पे ही होने वाला है, तो उन्हीं नंबरों से आपको जो नॉर्मलाइजेशन नंबर बढ़ने वाला है। क्योंकि दोस्तों कई पेपर ऐसे थे जैसे अगर आपके 50 नंबर आ रहे और आपका जो पेपर का लेवल था वो बहुत ही ज़्यादा टफ था, तो दोस्तों उन्हीं के आधार पर आपके 10 से 12 नंबर तक या 15 नंबर तक आपके बढ़ सकते। और कई पेपर ऐसे होते जिनका ईजी था और उनके 60 से 65 नंबर के लगभग बन रहे हैं, तो दोस्तों उनके जो नॉर्मलाइजेशन में नंबर नहीं बढ़ने वाले, अगर बढ़ने वाले तो 1-2 नंबर बढ़ने वाला है, इससे ज़्यादा उनके नंबर नहीं बढ़ने वाले। तो दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में यही फायदा होता है कि जो जिनका पेपर ईजी होता है उनके नंबर ज़्यादा बढ़ने के चांसेस नहीं होते, और जिनका पेपर का लेवल थोड़ा हार्ड होता है उनका नंबर बढ़ने के बहुत ही ज़्यादा चांसेज होता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं रेलवे ग्रुप डी में कैसे होगा। तो रेलवे ग्रुप डी में जो नॉर्मलाइजेशन होगा दोस्तों वो उन्हीं नंबरों के आधार पर होगा। अगर दोस्तों आपके जो
इग्नोर्ड क्वेश्चन है उनको हटा दिया जाएगा। और सपोजली दोस्तों अगर 95 क्वेश्चन आपके सही है और 5 क्वेश्चन रेलवे के द्वारा 5 क्वेश्चन है वो इग्नोर कर दिए गए, तो 95 क्वेश्चन बचे ना। तो दोस्तों इन सारे क्वेश्चंस को रेलवे क्या करेगा दोस्तों, इनको 1.005 का कर देगा। मतलब प्रत्येक क्वेश्चन 1.005 का करके टोटल आपके जो नंबर होंगे वो 100 नंबर का पेपर कर देगा और उन्हीं नंबरों के आधार पर आपका नॉर्मलाइज होने वाला है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूं जिन पर्सनों को इग्नोर किया गया उनका क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो क्वेश्चन रेलवे के द्वारा इग्नोर किया गया है। जो क्वेश्चन रेलवे के द्वारा इग्नोर उन्हीं क्वेश्चनों को किया गया दोस्तों जो क्वेश्चन गलत थे। मतलब जिनको रेलवे ने पहले ही मान लिया कि ये क्वेश्चन है इनमें कुछ न कुछ गलती या कुछ मिसप्रिंट है, इसी के कारण उनको रेलवे के द्वारा इग्नोर कर दिया गया। तो दोस्तों उन्हीं के आपको जो नंबर है वो दोस्तों नंबर नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये चीज़ रेलवे ने सबसे पहले ही बता दी थी कि ये क्वेश्चन है इसमें कुछ न कुछ मिस्टेक्स है, इसी कारण उसको रेलवे ने इग्नोर किया है। अब दोस्तों बात करते हैं क्या नंबर कम हो सकते हैं। तो दोस्तों नंबर आपके जो नंबर है वो कम नहीं होने वाले। अगर कई पेपर ऐसा होगा अगर वो ज़्यादा इजी है तो उसके नंबर बढ़ने के चांसेस बहुत कम है, लेकिन आपके जो नंबर है वो कम नहीं होने वाले। मतलब नंबर उतने ही रहने वाले। कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं, मतलब आपका नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों मैं बता दूं आपके अगर आपका जो पेपर था उसका लेवल बहुत ही ज़्यादा हार्ड था, अगर उसमें क्वेश्चन थे वो बहुत ही ज़्यादा टफ लेवल के थे, तो मैं बता दूँ दोस्तों आपके 10 से 15 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन में बढ़ सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा अभी हाल ही में एलपी का रिजल्ट आया है, जो एलपी की कट ऑफ आई थी नॉर्मलाइजेशन जिसमें हुआ था, उसमें आपने देखा होगा कई कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके 10 से 15 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन में बढ़े थे और उन्हीं के आधार पर दोस्तों उनका सिलेक्शन हो रहा है। और मैं बता दूं दोस्तों ये जो नॉर्मलाइजेशन होगा ये आपके जो पेपर है उसके लेवल के अनुसार नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। अब दोस्तों हम बात करते हैं रिवाइड आंसर की। रिवाइड आंसर में दोस्तों क्या आप नंबर बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, इसके बारे में दोस्तों मैं बता दूं आपको। अगर रिवाइड आंसर की आपकी जैसे ही 19 तारीखों के बाद में आपकी रिवाइड आंसर की है वो आने वाली है। मतलब 19 तारीख को जो आपका है ऑब्जेक्शन लिंक है वो अभी तक एक्टिवेट है, 19 तारीख तक ये एक्टिवेट रहने वाला है। 19 तारीख तक आपके कोई क्वेश्चन गलत है तो आप उसका ऑब्जेक्शन कर सकते हो और उसके बाद में जैसे ही ये लिंक है ना डीएक्टिवेट हो जाएगा उसके बाद में आपकी रिवाइड आंसर की दोस्तों एक बार फिर आने वाली है और उसमें उन्हीं क्वेश्चन जो क्वेश्चन आपने कंप्लेन किए जिन क्वेश्चनों के विरुद्ध में जो क्वेश्चन गलत थे तो उन्हीं नंबरों के आपके जो नंबर है वो बढ़ने वाले, ये तो कन्फर्म। क्योंकि आपके अगर कोई क्वेश्चन गलत है तो उसका रेलवे आपको एक नंबर देगा। और दोस्तों मैं एक बात और बता दूं, अगर कोई एक भी कैंडिडेट ने अगर वो उसके विरुद्ध अपील किए कोई क्वेश्चन गलत है उसके विरुद्ध, तो उस जो पारी है उनके सारे कैंडिडेट है उनको उसका फ़ायदा मिलने वाला है। ये नहीं कि दोस्तों उन्हीं एक ही कैंडिडेट को इसका फ़ायदा मिलेगा, नहीं सारे कैंडिडेट को इसका फ़ायदा मिलने वाला है। तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई एक छोटी सी जानकारी। आशा करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन भी दबा देता, ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि दोस्तों हम रेलवे ग्रुप डी से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट कराते रहते हैं। साथ में दोस्तों आप अपने जोन कैटेगरी और अपने नंबर जरूर कमेंट करें ताकि उन्हीं नंबरों के आधार पर सारे दोस्त आपके नंबर देख सके और उन्हीं नंबरों के आधार पर एक एक्सपेंडेड कट ऑफ में लेके आऊं और आप सबको भी पता चले कि किन किन के कितने कितने तक नंबर आ रहे हैं। तो दोस्तों आप उसी के अनुसार आप फिजिकल की तैयारी भी कर सको। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद जय भारत।